हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस टू ऑल व्यूअर्स दी बसेड़ा ब्लॉग। यहाँ पर तो बहुत सारी मच्छी आ गई हैं। ये देखिए दोस्तों मछलियाँ यहाँ से बह के आ रही हैं। ये मछलियाँ ना बहुत महंगी जाती हैं यार। ये देखिए ये वाली मच्छी ना 400 रुपये किलो जाती है दोस्तों बाजार में। और हम तो नहीं खाते हैं फिलहाल। ये देखिए बंगाली भाई बहनें लोग यहाँ पर मच्छी पका रहे हैं। इन्होंने बाल्टी में भी पकड़े हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। बाल्टी ये देखिए दोस्तों, इनके लिए बहुत ही स्वादिष्ट भोजन मिल गया आज शाम के लिए। 400 रुपये किलो हैं। दिन में तो छोड़ो, रात को भी ये मछलियाँ दिखाई दे रही हैं। देखिए इतने बड़े बड़े मछलियाँ हैं ना, कोई तो क्या बताएं। इनको पकड़ के बंगाली लोग खा रहे हैं दोस्तों। ये देखिए बंगाली भाई लोग बहुत ही खुश हो रहे हैं इनको देख के आज। तो चलिए दोस्तों, अब आप वीडियो में आगे देखोगे। आज हम घूमने गए थे और यहाँ क्या हुआ मैं आपको दिखाता हूँ। और ये देखिए बांस का पुल, ऐसी जुगाड़ वाला, तो हम इसको पार करेंगे और नीचे से भयंकर वाली नदी बह रही है यहाँ की। तो चलिए दोस्तों, ये रास्ता है। तो गाइज मौसम काफ़ी बारिश वाला हो रहा है और आगे देखा तो बारिश ही हो गई। सच में बहुत ही तगड़ी वाली बारिश हो गई है। हम भीग गए दोस्तों, ऐसी भयंकर बारिश होगी पता नहीं था। इतनी तेज बारिश, क्या बात है यार। देखिए दोस्तों खेती। दी बसेड़ा ब्लॉग को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेलेक्ट कीजिए। गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो दोस्तों आज की ब्लॉग सीधे दिनेशपुर से, मैं दिनेशपुर में हूँ दोस्तों। और आज की तारीख 28 दिसंबर 2024। तो अभी सुबह के 8:01 हो गए हैं और सुबह के 3 बजे से लगातार बारिश हो रही है दोस्तों। और बादल भी खूब गरजे। कल तो पूरे बादल ही छाए थे, मौसम धूप का नहीं था दोस्तों। कल ठंडा और था, ठंडी हवा बह रही थी। तो दोस्तों कल मैंने पहाड़ में भी फ़ोन किया तो दोस्तों वहाँ तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो रहा है। वहाँ भी बारिश तबाह के हो रही है दोस्तों। और स्नोफॉल भी हो जाएगा, बर्फ़ पड़ने वाली है वहाँ भी। तो अगर दोस्तों बर्फ़ पड़ेगी तो मैं आपको कैसे दिखा पाऊँगा, एक दुख ये भी है। तो चलिए कोई ना कोई तो वीडियो भेज ही देगा, तो फिर मैं आपको दिखा दूँगा। तो फिलहाल यहाँ का आनंद लेते हैं मौसम का। और यहाँ ठंडा कम ही हो रहा है हमारे पहाड़ के मुकाबले। यहाँ के लोगों को तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा महसूस हो रहा है, पर हमें ना ठंडे इलाके से आए हैं तो ठंडा ठीक ही लग रहा है नॉर्मली। तो ये देखिए दोस्तों झमाझम बारिश शुरू हो गई है। तो प्रिय दर्शकों, सुबह से यहाँ झमाझम बारिश शुरू हो गई है। आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे नमी हो गई है खेतों में। ठंडा नॉर्मली हो रहा है। यहाँ के लोगों को तो बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो रहा है, लेकिन हम पहाड़ के हिसाब से हमको कम ही लग रहा है। हम पहाड़ से आए हैं ना। पहाड़ में भी फ़ोन किया मैंने, तो वहाँ भी बारिश झमाझम हो रही है दोस्तों। सुबह से स्नोफॉल भी हो सकती है, अगर होगी तो मैं दोस्तों किसी से वीडियो में आके आपको दिखाई दूँगा। लेकिन दुख तो है, मैं पहाड़ में नहीं हूँ। तो क्या होता है आगे ही पता चलेगा दोस्तों। यहाँ तो बिजली भी चमक रही है यार दोस्तों इस तरफ। चौमा जैसा माहौल हो गया बिल्कुल यहाँ तो यार, तराई में भी। तो गाइस अभी 10:34 अभी देखिए मौसम कुछ अजीब सा हो गया है। काले घने बादल आ गए हैं आसमान पे और यहाँ की धरती पूरी गीली हो गई है दोस्तों। अब सिंचाई की कोई ज़रूरत भी नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी बारिश रुकी है, अभी फ़िलहाल बारिश नहीं बरस रही है धरती पे। लेकिन आगे देखते हैं, मैं घूमता हूँ कहाँ कहाँ बारिश हुई है, कितनी बारिश हुई है, क्या पता आगे बारिश हो भी सकती है। काले घने बादल तो दिख ही रहे हैं, आप देख सकते हो। यहाँ देखिए इतने घने बादल दिख रहे हैं काले वाले, क्या बताएं दोस्तों। अगर बारिश होगी तो देखी जाएगी यार, वीडियो तो बनानी हुई। ये देखिए सिंचाई अच्छे से होगी बिल्कुल। वैसे मज़े तो आ ही रहे हैं सुबह सुबह वॉक करने में, सुहानी हवा बह रही है। तो दोस्तों ये खेती है, सब्जी और अनाज फसलों की खेती है दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ बहुत ही अच्छी सिंचाई हो गई है। भाई साहब चौमास जैसा नज़ारा हो गया बिल्कुल। देखिए बूंदा बांदी तगड़ी हो गई है, फिर भी आगे को बढ़ते जा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों पहाड़ों में भी झमाझम बारिश होनी चाहिए, ऐसी हरियाली हो जानी चाहिए दोस्तों। पहाड़ में अब सूख सा गया है सब फसल पानी। देखिए दोस्तों खेती, ये गोभी की खेती है जो बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है। इतने बड़े बड़े लुट्टे क्या हैं ये, बाप रे। चौड़े भी लंबे भी, बिना लुटियास के। मतलब ये लोग ना लकड़ियाँ नहीं लगाते हैं बीच में, ऐसी बना देते हैं। देखिए ये खाद है। बारिश का स्तर लगातार बढ़ते ही जा रहा है। इतनी बारिश होगी क्या बताएं यार। तो हम तो फंस गए भैया बीच रास्ते में, इधर जाए ना उधर। यहाँ मकान भी नहीं है तो पेड़ के नीचे खड़े रहना पड़ेगा। बादल भी जोरों शोरों से गरज रहे हैं और हवा भी तगड़ी हो रही है, क्या करें यार अब।
एक हिसाब से डर भी लग रहा है दोस्तों। बादल ज़्यादा ही गरज रहे थे, हवा ज़्यादा ही बह रही थी। तो दोस्तों हम आगे हैं एक घर पे जो बंगाली भाई की है। तो देखिए दोस्तों यहाँ हमको शरण मिल गई है फ़िलहाल। यहाँ पे बहुत ही अच्छा हुआ, एक घर मिल गया है। तो हम यहाँ से वीडियो शूट कर रहे हैं। यहाँ पर भी बादल ज़ोरों शोरों से गरज रहे हैं, गली गली में बारिश का कहर है। तो देखिए दोस्तों यहाँ देखिए इस तरफ बहुत ही तेज़ बारिश हुई है, जंगल की तरफ भी। भाई साहब बारिश थोड़ा कम होगी तो हम और पार कर रहे हैं इस पुल को। ये जुगाड़ वाला पुल है बांस का। देखिए दोस्तों नीचे से बहुत भयंकर वाली नदी बह रही है। तो हम इसको पार करेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। तो मौसम कैसा है आपको दिखाएंगे। खेत खलिहानों में यहाँ पूरा पानी भर चुका है, सिंचाई की अब कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ रास्ते भी कच्चे हैं तो गीले हो गए हैं, पैर धंस रहे हैं दोस्तों। चलते चलते हम पहुंच गए एक गांव में जहां बंगाली लोग रहते हैं। और ये देखिए नाली के द्वारा पानी बह के आ रहा है, खेतों में पूरा पानी भरा हुआ है, आप देख सकते हो। अब सिंचाई की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। आप गेहूं बो रखे हैं, गेहूं की फसल अब बहुत ही बढ़िया हो जाएगी। यहाँ की फसल पहाड़ के मुकाबले बहुत ही अच्छी है, खेत खलिहान हरे भरे दिख रहे हैं। आज तो बारिश होगी तो दोस्तों यहाँ ठंडा भी कम ही हो रहा है यार। वैसे एक हिसाब से अगर घर में होते ना बहुत ज़्यादा ठंडा होता। और आगे चलते हैं, वहाँ सब्जी उगा रखी है तो रास्ता बहुत ही कच्चा है दोस्तों, मिट्टी में धंस जा रहे हैं पाँव। ये देखिए सब्जी, ये देखिए दोस्तों कौन सी वाली गोभी है, आप पहचान सकते हो। यहाँ ऐसी सब्जी होती है दिनेशपुर में। तो ये देखिए गेंदा के फूल भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ऊपर गोभी की खेती है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ में पानी भर गया है पूरा प्याज लहसुन में। यहाँ देखिए दोस्तों छोटी छोटी जो सब्जी उगा रखी है वो डूब गए हैं, तालाब जैसे बन गए हैं। यहाँ इतने बड़े बड़े प्लॉटों में सब्जी आप इतनी अच्छी खासे कैसे देख रहे हो बताओ। इसका कारण यहाँ बंदर बिल्कुल भी नहीं है, जंगली जानवरों का खतरा बहुत कम है। देखिए सुरक्षित हैं सारे। ये गोभी देखिए, गोभी की खेती बहुत ही अच्छी, मुझे भी पसंद आई। साइड से नाली बह रही है ये देखिए, लेकिन रास्ता बहुत कच्चा है, पाँव रख रहे हैं तो डूब जा रहा है, पाँव भी मिट्टी में धंस जा रहे हैं। मिट्टी से जूते खराब हो गए मेरे भी। देखिए यहाँ छप गया था मेरा पाँव। फिर भी बारिश लगातार जारी है, लोग काम कर रहे हैं, घास काट रहे हैं। आलू की खेती देखिए इस तरह से, अब पानी ओवर सा हो गया सब जगह। ये देखिए इतनी तेज बारिश, क्या बताएं, लोगों की तो ना आफत आ रखी है। हम भी भीग गए हैं दोस्तों, इतनी तगड़ी बारिश हो रही थी ना, क्या बताएं। यहाँ पर देखिए, आप देख ही सकते हो कैमरा में। तो दोस्तों इस तरफ आए तो अभी बारिश बंद होगी। आसमान कुछ इस तरह से, हम तो अच्छे से ही भीगे आज दिनेशपुर में, क्या बताएं। लोग काम कर रहे हैं फिर भी फिर से बारिश शुरू हो गई है। बारिश ना 5 मिनट बंद हो रही है, फिर और तेज़ तगड़ी बारिश हो रही है। क्या बताएं, हमें जल्दी से घर जाना होगा दोस्तों, नहीं तो अच्छे से ही भीग जाएंगे। वैसे भीग ही गए हैं, अब कपड़े बदलने पड़ेंगे हमको। भाई साहब इन गलियों में इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है ना, क्या बताएं। हम भीगते भीगते आगे को बढ़ रहे हैं और आपको दिखाने के लिए हम आए थे यहाँ तक। और बहुत ही ज़्यादा भीग गए हैं दोस्तों, क्या बताएं यार। दिनेशपुर की बारिश, एक बात तो है यार, ठंडा नहीं हो रहा है यहाँ, पता नहीं ठंडे का तो कोई नाम ही नहीं। बारिश हो रही है तो अभी तक भीग ही गए हम पूरा, काँपे नहीं हम ठंडे से। चमत्कार हो गया दोस्तों ये तो। भाई साहब अभी धूप लग चुकी है, हमने भी कपड़े बदल दिए हैं। और यहाँ देखिए मच्छी आ गए हैं दोस्तों। यहाँ पानी बह गया था ना, मैं आपको दिखाता हूँ। फिर से बारिश कम हो गई तो यहाँ हमने देखा मच्छियाँ फंसी पड़ी हैं झाड़ियों में। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से बह के आ रही हैं ये मछलियाँ ना, बहुत महंगी जाती हैं यार। ये देखिए ये मार्केट में ये वाली मच्छियाँ 400 रुपये किलो के हिसाब से बिकती है। बंगाली भाई लोगों का फेवरेट खाना हुआ है। और हम तो नहीं खाते हैं फिलहाल। हम तो इनको लाठी से पानी में फेंक रहे हैं दोस्तों। ये बाहर को आ रही है, कोई झाड़ियों में फंसी हुई है तो इनको पानी में फेंक दे रहे हैं दोस्तों। तो अभी हम बेच भी सकते हैं, लेकिन हम नहीं बेचते हैं दोस्तों, ऐसा काम कौन करेगा। इनकी भी ज़िंदगी है यार दोस्तों। यहाँ के बंगाली लोग ना इनको चाव से खाते हैं। ये देखिए दोस्तों बहुत सारी मछलियाँ यहाँ फंस चुकी हैं। यहाँ घास है ना, पानी उस तरफ है। ये देखिए ये दूसरे तालाब की ओर चली गई हैं। बारिश आई तो ये मछलियाँ बह के आ गई हैं यार दोस्तों, यहाँ से बह के आ रही हैं। देखिए ये देखना, छुप जा रही है अभी तो। बारिश बहुत तेज़ हुई तो ये बह के आ गई है। बारिश बंद होने के बाद सबसे पहले हम लोगों ने ही देखा है इन मछलियों को यहाँ पे। अभी बंगाली भाई लोग यहाँ पे आएंगे, देखेंगे तो सभी इकट्ठे हो जाएंगे इनको पकड़ने के लिए। ये देखिए एक पकड़ता हूँ मैं एक पकड़ता हूँ दोस्तों, फिर पानी में छोड़ दूंगा। यहाँ से पार तो ये देखिए दोस्तों मच्छी है।
इसको पानी में फेंक देता हूँ। यहाँ करीबन 10 से 12 किलो मच्छी चली गई है दोस्तों। तो इनका जीवन ज़रूरी है यार, हम नहीं मारते इनको। कैमरा में तो बहुत ही कम देखने को मिले और बहुत सारी मछलियाँ हमने तालाब में डाल दी है। तो बारिश की वजह से बह के घास में फंसे थे दोस्तों, सब हमने तालाब में डाल दिए। तो अपने आप भी चली गई कोई मछलियाँ। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। स्कूल की छुट्टी भी हो गई है, छोटे छोटे बच्चे अब घर को जा रहे हैं। अब यहाँ इस ओर देखते हैं तो यहाँ बंगाली भाई लोग पहुँच चुके हैं। मच्छी कितने हैं? बहुत ही है। तो दोस्तों अब ये लोग सारी मच्छियाँ पकड़ के ले जाएंगे। अपने पड़ोसियों को, अपने दोस्तों को बुला रहे हैं यहाँ मछली है करके, माछ मतलब मछलियाँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये पकड़ने का काम इनका शुरू हो गया है और बाल्टी में जमा कर रहे हैं कोई थैली में। तो सभी लोग आगे हैं, धीरे धीरे करके यहाँ भीड़ हो जाएगी। छोटे छोटे बच्चे भी मछलियाँ पकड़ रहे हैं यहाँ, तो बचपन से यही सीख जाते हैं मछलियाँ पकड़ने का। और ये मछली के बिना रह भी नहीं सकते हैं, हर रोज मछली का एक टुकड़ा तब भी खाते हैं दोस्तों अपने भोजन के साथ। इस बाल्टी में दिखाता हूँ आपको, बाल्टी। ये देखिए दोस्तों, आज इनका फेवरेट भोजन बनने वाला है। बहुत सारी मछलियाँ इकट्ठा कर दी इन्होंने, पैसे भी बच गए। 400 रुपये किलो कहाँ खरीदते दोस्तों, यहाँ फ्री में मिल गया दोस्तों। दिन के 1:30 बज चुके हैं और मैं भैया की शॉप पे आया और उन्होंने ऐसा जादू चलाया। देखिए मेरे पतले बाल थे, पूरे अच्छे दिख रहे हैं, मुझे पसंद आ गया। देखिए दोस्तों, और 3 साल पुराने दोस्त, आज मुलाकात हो रही है भैया से। तो भैया हेलो कर दो। हेलो, ये हमारे दोस्त हैं बागेश्वर के। ये हेयर कट कराने के लिए आए हैं। तो हम बहुत पहले से जानते थे एक दूसरे को, तो मैं यहीं आता था दोस्तों। अगर आप दिनेशपुर को आओगे तो भैया की शॉप यहीं पे है, और प्लांटेशन वार्ड नंबर 1 थोड़ा सा अंदर जाके भैया की शॉप आ जाती है। तो इनका भी एक चैनल है, उनको भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा जो जो भी ये वीडियो देख रहे हैं। चैनल का नाम क्या है? शाहयारिया हेयर सैलून। तो आपने सुन ही लिया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब बटन दबा दीजिएगा दोस्तों। ये देखिए गाइस, मैं घर जा रहा था तो मछलियों का आना जाना लगा है इस रास्ते से। बड़ी बड़ी मछलियां भी दिख रही हैं रात को, पता नहीं रात को इधर को क्यों जा रही हैं। फटाफट से देखिए दोस्तों, कूद मार के उछल के जा रहे हैं बड़ी बड़ी मछलियां। बाप रे, अगर बंगाली देखेंगे ना रात को भी नहीं छोड़ेंगे इनको। तो दिन में तो छुप गए थे और रात को इधर उधर जा रहे हैं दोस्तों। ये रास्ता है, सीधे रास्ते से उधर को दूसरी तालाब में जा रहे हैं दोस्तों। ये दिन को इधर को बह के आए थे ना, ये पानी इस तरफ बह रहा है तो मछलियाँ देखिए इस तरफ उल्टी दिशा में जा रही हैं यहाँ, क्योंकि यहाँ बड़ा तालाब है। ये देख, दिन में जो है ये मछलियाँ यहाँ तालाब में बह गई थी, अब रात को जो है यहाँ से वापस यहाँ जा रहे हैं दोस्तों, ये इस तरफ। अभी बंगाली भाई लोग आएंगे, इनको ले जाएंगे दोस्तों, मुझे तो ऐसे ही लगता है। अभी टाइम भी 7 बज रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ इनकी हलचल कुछ इस तरह से। ये देखिए, कूद मार मार के उस तरफ को जा रहे हैं सारी मछलियाँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने भी आवाज़ सुनी तभी देखा, यहाँ देखा तो मछलियाँ इधर उधर जा रही हैं दोस्तों। यहाँ ना प्लेन्स की तरफ छोटी सी तालाब में भी मछलियाँ पनप जाती हैं। यहाँ पर देखिए, अब ये छलांग लगाएंगी, अब इनको पकड़ने का सही रास्ता हो रहा है। ये देखिए, बंगाली भाई लोग तो यहाँ पे ना डिब्बा लगा के गए हैं वो नीचे, ऐसे ही फिर उसमें भर जाएंगे अपने आप जाली लगा के। तो कैसे कैसे तरीके हैं यार इनको पकड़ने के लिए, मुश्किल में है अभी तो ये, इनको खतरा है क्योंकि छोटी तालाब है ना, तो ये आसानी से पकड़ी जाती हैं दोस्तों। ये देखिए सब नीचे की तरफ जा रही हैं, अभी रात का समय है। ये देखिए दोस्तों, इस तरफ जा रही हैं, तालाब नीचे साइड है ना बड़ी वाली, तो सभी ये भी जा रहा है इस तरफ। देखिए ये रास्ता है लोगों का चलने वाला। ये देखिए रास्ते से पार जा रही हैं ये मछलियाँ। अभी तक ना यहाँ से पार को करीबन 100-150 मछलियाँ चली गई हैं, लगातार जाने में है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इनको देख के ना आनंद भी आ रहा है और एक हिसाब से। तो देखिए आपको कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में बताना। अब ये सभी जाने वाली हैं कूद मार के, खतरनाक इनकी कोशिश जारी है लड़कियों। ये देखिए लगातार एक एक करके, एक के पीछे एक सभी जा रही हैं। मैंने बंगाली भाई लोगों को पूछा तो इन मछलियों को खाने पर खून बढ़ता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है मल, और तभी ये महंगी होती हैं दोस्तों यहाँ। तो चलिए भाई साहब आगे की तरफ चलते हैं, रात भी बहुत होगी है। भाई साहब रात को भी मछलियों का आना जाना लगा है, इस तालाब से उस तालाब तक आप देख सकते हो। तो दिन में बंगाली भाई लोग इनको पकड़ के खा रहे हैं। तो ये वाली मछली ना 400 रुपये किलो है। अभी भी ये पैरों से रास्ते से ही जा रहे हैं दोस्तों आर पार। तो देखिए मछलियाँ यहाँ ऐसी मिल जा रही हैं। घर पहुँच के हम पार्टी उड़ा रहे हैं, दावत। आज है नामकरण छोटी सी बच्चिया का। तो गाय ब्याई है बुआ की, तो बुआ ने एक सब्ज़ी खीर और घी डाल दिया है थाली में। तो बहुत ही अच्छी दावत उड़ा रहे हैं हम लोग जी। अभी आई है, खा दिया इसने। खा दिया? नहीं खाया? नहीं खा रही।
क्यों? भूख नहीं लगी। नामकरण किसका है? आज मेरी गाय भी आई थी, उसका नामकरण। अच्छा, नाम क्या रखा? गाँव गई थी, हाँ। तब भी आ गई थी। अच्छा, तो आज 11 दिन हो गए, फिर उसका नामकरण है। नाम उसका रखा रात। रात्रि। तो बच्चिया हुई है। तो भी आई थी तो ना, लड़की है। बच्चिया हुई थी दोस्तों, रात्रि नाम है। और किचन में काम करने वाले अलग हैं। गौरव भी खा रहा है। क्या बनाया बुआ? खीर और सब्जी और दही, जो भी खाना है सब्जी बनाना। देख सकते गाइस, ये घी और ये पूरी और ये बना रहे हैं आज के ब्लॉग। देख सकते हैं मुंह छुपा रही है, देख सकते हैं दोनों। कोई बात नहीं, बच्चे हमें परेशान कर रहे हैं। और ये देख सकते हैं आप कलवी को। ओके गाइस, बाय। तो गाइज कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक कमेंट और सब्सक्राइब कर दें जो चैनल में नए हैं। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले रोमांचक वीडियो के साथ।